तो जी गाड़ी हमारी सिविक कंप्लीट हो गई है, तो भाईजान हमारे पास आए थे चबुर्जी से, तो भाईजान से एक्सपीरियंस पूछते रहे कैसा रहा कैसा नहीं, क्योंकि लोग जो सोशल मीडिया पे फ्रॉड ही करते हैं ज़्यादातर मोस्टली लोगों के साथ। तो जी भाईजान। यार काम बहुत बेहतरीन काम हुआ है, सुबह से आया हुआ था और मैंने पहली मरतबा यानी कि इसका एसी वगैरह का काम करवाया है। उससे पहले मैं होंडा सेंटर पे गया था, होंडा फोर्ड पे, और भी काफ़ी होंडा के शोरूम पे गया था। तो वो तो काफ़ी ज़्यादा बिल बना रहे थे और यानी कि उन्होंने एडिशनल चार्जेस वगैरह नहीं मुझे अभी बताए थे, तो फिर भी मुझे इतने ज़्यादा पैसे लग रहे थे। फिर मैंने इनकी वीडियो देखी थी टिकटॉक पे, तो मैं इनके पास आ जाकर मैंने इनके विज़िट की है और मुझे रेट के भी यानी कि काफ़ी अच्छी तरह समझ लग गई है और बड़ा बेहतरीन काम किया है। अभी तो मैं फुली सेटिस्फाइड हूँ। बाकी अब एसी चला के देखते हैं और हीटर वगैरह चला के देखते हैं, फिर बाकी मैं भाई को बता दूंगा कि कैसा रिव्यू है मेरा इनके साथ। बाकी इनको वारंटी भी दी है अल्हम्दुलिल्लाह से, हालांकि होंडा सेंटर वाले वारंटी नहीं देते। और बाकी भाईजान एक बात करना चाहते हैं कि कई लोग वीडियो में दिखाते कुछ है और काम कुछ करते हैं, ऐसे और करते हैं ऐसे ऐसा ही होता है, है? बिल्कुल दो नंबर ऐसा ही होता है या है, नहीं बिल्कुल ज़्यादातर? ऐसा ही है। वीडियो में वो ऐसे दिखाते हैं कि उनसे ज़्यादा प्रोफेशनल कोई नहीं है। जब उनके पास आओ तो वो कुछ और होते हैं, उनको फॉल्ट की समझ ही नहीं लग रही होती क्या फॉल्ट है। मेन वजह थी ये, दिखाएं ज़रा इंजन वाली साइड पे। मेन वजह ये थी कि इसके जो कंप्रेसर वाली साइड थी वो आवाज़ कर रही थी। मुझे कुछ लोग कहते हैं इसकी क्रैंक आवाज़ कर रही है, कोई बंदा कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। तो मैं इनके पास भाई के पास आया हूँ, इन्होंने कोई दूसरी तीसरी बात नहीं की। इन्होंने मुझे ये साफ इसका फॉल्ट बताया है कि भाई को आपकी कंप्रेसर ख़राब है और कंप्रेसर डला है और बिल्कुल गाड़ी यानी कि साउंडलेस हो गई है। तो मैं तो यार फुली सेटिस्फाइड हूँ। तो आए यार भाई के पास और अच्छा काम कर रहे हैं, और भैया आप ऐसे ही ईमानदारी से काम करते रहें। इंशाल्लाह और वारंटी के साथ। और मैंने इनको ये देखें, ये चीज़ें मैंने कहा कि एक्स्ट्रा हम करके देते हैं, लाइनें डब्बा पैक बना के देते हैं। कोई बंदा हाँ कंप्रेसर भी दो के इस तरह हो सकता है, लेकिन काबली हमारे पास कंप्रेसर आते हैं, जब वॉश करेंगे तो लोग नहीं लेते। तो ये लाइनों की कंडीशन देख लें, हमने चमकाई हैं सारी लाइनें वगैरह और अच्छे तरीके से काम किया है। आयल अच्छा, गैस अच्छी, और इसीलिए हम लोग यासिन कार ऐसी वारंटी देता है। इनको मैंने 3 माह की वारंटी दी है। अगर 2-4 महीने और बाद भी लीक हो, ख़राब होता है कंप्रेसर, तो मैं जिम्मेदार। हालांकि जो काबली पार्ट होती है उसकी वारंटी जो होती है सिर्फ चेक वारंटी लोग देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यासिन कार ऐसी जब काबली लगाता है ना तो उसकी वारंटी देता है। ये नहीं कि लग गया और आपका अगर नहीं चला तो हमारा अगर चल गया तो वो आपका, इस तरह नहीं होता कि 1-2 दिन बाद कंप्रेसर ख़राब हो जाए तो आप वारंटी क्लेम ना करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह से यासिन कार ऐसी वारंटी देता है, आपको जो भी चीज़ लगा के देता है, जैसा पैसा खर्च करेंगे उस हिसाब से आपको वारंटी मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह से।